أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ویلکم بیک ٹو مائی چینل بایو مینٹور. آج ہم ٹاپک جو ہے امیونٹی اسٹارٹ کرنے لگے ہیں. لیکچر نمبر 15 ہے ایم ڈی کیٹ, یونٹ نمبر 10 ہے, اور اس میں جو ہم ٹاپک کور کریں گے اس لیکچر میں امیون سسٹم ہے, کمپوننٹ آف امیون سسٹم ہے, ٹائپس آف امیونٹی ہے, ویکسینیشن ہے, اور آخر پہ ہم کچھ پریکٹس ملٹیپل چوائس کوسچن کریں گے. تو سب سے پہلے جی ہم امیونٹی سے اسٹارٹ کرتے ہیں. امیونٹی کو سب سے پہلے جو ہے ڈیفائن کرتے ہیں, کیپیسٹی ٹو ریکگنائز دی انٹروژن آف اینی مٹیریل فورن ٹو دی باڈی, کہ باڈی کی جو ریکگنائز کرنے کی کیپیسٹی ہے کسی بھی فورن پارٹیکلز کو, کوئی بھی فورن پارٹیکل جو ایک باڈی میں مداخلت کرتا ہے اور اس کو جو ہے باڈی جو ہے کیا کرتی ہے, ریکگنائز کرتی ہے, اس چیز کو کیا کہتے ہیں, امیونٹی کہتے ہیں. اور اس کے بعد سیکنڈ پہ لکھا ہوا ہے ٹو میٹابولائز دی سیل اینڈ سیل پروڈکٹس ٹو ہیلپ ٹو ریمو دی پارٹیکولر سارٹ آف مٹیریل ود دی گریٹر سپیڈ اینڈ افیکٹونیس. اور باڈی کیا کرتی ہے, اپنا جو میٹابولک سسٹم ہے اس کو ایکٹیو کرتی ہے اور وہ جو فارن پارٹیکل ہے اس کو ریمو کرتی ہے یا اس کو ختم کرتی ہے ود دی گریٹر سپیڈ اینڈ افیکٹونیس. تو اس کو بھی امیونٹی کہیں گے. نیکسٹ جو ہے امیونٹی کی اور ڈیفینیشن ہے, ابیلٹی آف این آرگنیزم ٹو ریکگنائز اینڈ ڈیفینڈ اٹ سیلف اگینسٹ دی اینٹیجن, کہ باڈی جو ہے کسی بھی آرگنیزم کی ایک ایسی ابیلٹی جس میں وہ کیا کرتا ہے کسی بھی فورن پارٹیکل کو ریکگنائز کرتا ہے اور اس کے بعد اس کے اگینسٹ جو ہے وہ کیا کرتا ہے, ڈیفینڈ کرتا ہے. تو اس کو بھی کیا کہتے ہیں, امیونٹی کہتے ہیں. وہ فورن پارٹیکل اینٹیجنس کی فارم میں بھی ہو سکتا ہے, کوئی بیکٹیریا وائرسز بھی ہو سکتے ہیں. جب بھی باڈی ڈیفینڈ کرے گی اس کو امیون سسٹم کہیں گے. اس کے بعد کمپوننٹ آف امیون سسٹم ہے. عام طور پہ جو کمپوننٹ آف امیون سسٹم ہم لیتے ہیں, تین کمپوننٹ ہیں, اینٹیجنز ہے, لیمفوسائٹس ہے, اور اس کے بعد اینٹی باڈیز ہے. تو اینٹیجن جو ہے فورن سبسٹانس آف اے پروٹین وچ سٹیمولیٹ دی فارمیشن آف اینٹی باڈیز. اینٹیجنز کیا ہے, کوئی بھی فورن سبسٹانس ہے جو کہ ایک پروٹین ہو سکتی ہے, عام طور پہ کیا کرتی ہے باڈی میں آ کے فارمیشن آف اینٹی باڈیز کرتی ہے, اینٹی باڈیز کو تیار کرتی ہے. اس کے بعد سیکنڈ جو کمپوننٹ ہے لمفوسائٹس ہے, اور لمفوسائٹس کی دو ٹائپس ہوتی ہیں, بی لمفوسائٹس اور اس کے بعد ٹی لمفوسائٹس ہیں. تو سب سے پہلے ہم بی لمفوسائٹ دیکھتے ہیں. نیم سو ڈیو ٹو ڈسکوری فرام دی برسا فیبریکس. برسا فیبریکس میں ڈسکور کیا گیا ہے اس لیے اس کا نیم جو ہے سب جو ہے بی لمفوسائٹس رکھا گیا ہے برسا فیبریکس کی وجہ سے. فارم دی اینٹی باڈیز, اینٹی باڈیز بناتا ہے پروسیس ان دی لیور بیفور برتھ جو ہے بی لمفوسائٹ جو ہے لیور میں بن رہے ہوتے ہیں, پروسیس ان دی بون میرو آفٹر دی برتھ, آفٹر دی برتھ جو ہے یہ بی لمفوسائٹ جو ہے بون میرو میں بنتے ہیں. ریسپانسیبل فار دی ہیومورل امیونٹی, اور یہ کس چیز کے لیے بی لمفوسائٹ ریسپانسیبل ہوتے ہیں, ہیومورل امیونٹی کے لیے کیا ہوتے ہیں, ریسپانسیبل ہوتے ہیں. اس کے بعد یہ ٹی لمفوسائٹس پہ آتے ہیں. نیم سو ڈیو ٹو دی میچورٹی ان تھائمس گلینڈ, تھائمس گلینڈ میں میچور ہو رہے ہیں اس لیے اس کا نام جو ہے ٹی لمفوسائٹس ہے. اور اس کے بعد جیسا کہ بی لمفوسائٹس آپ دیکھ چکے ہیں, بی لمفوسائٹ جو ہے اینٹی باڈیز کے لیے کیا تھے, جو ریسپانسیبل تھے ہیومورل میڈیٹڈ ریسپانس کے لیے ریسپانسیبل تھے, جبکہ ٹی لمفوسائٹ جو ہے سیل میڈیٹڈ امیونٹی کے لیے کیا ہے, ریسپانسیبل. اس کے بعد نیکسٹ تھرڈ کمپونیٹ ہے اینٹی باڈیز آر امیونو گلوبولنز ہے. اینٹی باڈیز کیا چیز ہے, پروٹین وچ آر سنتھیسائز بائی دی ورٹیبریٹ ان دی ریسپانس ٹو اینٹیجن. اینٹیجنز کے نتیجے میں جو پروٹین بنے گی اس کو اینٹی باڈیز کہیں گے. سنتھیسائز ان دی بی لمفوسائٹس, بی لمفوسائٹس اس کو تیار کرتے ہیں, سیکریٹڈ ان دی لمف اینڈ بلڈ, بلڈ اور لمف میں جو ہے یہ بھیج دی جاتی ہے اینٹی باڈیز. اس کے بعد جو ہے یہ اینٹی باڈیز کی اگر ہم سٹرکچر پہ غور کریں تو کنسسٹ آف فور پولی پیپٹائڈ چین. اس میں فور پولی پیپٹائڈ چین ہوتی ہیں, دو ہیوی چینز ہوتی ہیں کنیکٹڈ ود ایچ ادر اینڈ ٹو لائٹ چینز ہوتی ہیں کنیکٹڈ ود ہیوی چین. دو لائٹ چین ہیں جو کہ ہیوی چینز کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں. آر دی فور پولی پیپٹائڈ چینز کنٹین دی ویریبل اینڈ کانسٹنٹ ریجن. چاروں جو پولی پیپٹائڈ چین ہیں وہ ویریبل اور کانسٹنٹ ریجن رکھتی ہیں. ویریبل ریجن ول ڈیٹرمائن وچ اینٹیجن ول بائنڈ. جو ویریبل ریجن ہے وہ یہ ڈیٹرمائن کرتا ہے, وہ یہ چیز فائنڈ آؤٹ کرتا ہے کہ کون سی اینٹیجن نے اس کے ساتھ آ کے بائنڈ ہونا ہے. تو اسٹوڈنٹ آپ یہ سٹرکچر دیکھ سکتے ہیں, میں نے فرسٹ پہ آپ کو بتایا کنسسٹ آف فور پولی پیپٹائڈ چین. تو آپ دیکھ سکتے ہیں ایک چین یہ ہے اور سیکنڈ پہ یہ چین ہے اور تھرڈ پہ یہ چین ہے اور ادھر یہ چین موجود ہے, تو چار چین ہے. تو دو یہ جو آپ کو چین نظر آ رہی ہیں سینٹر میں, یہ دو چین جو ہے ہیوی چین ہے اور اس کے ساتھ یہ جو چین ہے یہ بھی لائٹ چین ہے اور یہ بھی لائٹ چین ہے.
तो दो लाइट चेन होगी और दो जबकि हैवी चेन है, और आप देख सकते हैं यहाँ पे ये सर्कल किया गया है, ये लाइट और हैवी चेन में वेरिएबल रीजन है, और इसी तरह इधर भी ये लाइट, ये हैवी चेन और लाइट चेन में ये वेरिएबल रीजन है जिसमें नंबर ऑफ अमीनो एसिड जो है वो वेरी करेंगे, जबकि इधर जो है ये लाइट चेन का पोर्शन देखें और उसके बाद ये हैवी चेन का पोर्शन, इसमें जो है नंबर ऑफ अमीनो एसिड जो है वो क्या है, कॉन्स्टेंट है। तो ये रीजन होता है, ये वेरिएबल रीजन होता है जो कि डिटरमाइंड कर रहा होता है कि कौन सी एंटीजन ने आके इसके साथ क्या होना है, बाइंड होना है। और उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे लाइट और हैवी चेन आपस में बाइंड कर रही है तो डाइसल्फाइड ब्रिज के जरिए, और इसी तरह ये लाइट और हैवी चेन भी आपस में बाइंड कर रही है तो डाइसल्फाइड ब्रिज के जरिए, जबकि ये हैवी चेन और हैवी चेन आपस में यहाँ पे अटैच है तो यहाँ पे दो डाइसल्फाइड ब्रिजेस हैं, उसके जरिए जो है ये हैवी चेन आपस में अटैच है। तो नेक्स्ट जो है हम इसको देखते हैं, एंटी जो बॉडीज है कॉज द फॉर्मेशन ऑफ एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स, ये एंटीजन एंटीबॉडीज कॉम्प्लेक्स बनाती है, स्पीड अप द फैगोसाइटोसिस बाय द बैक्टीरिया, स्पीड अप कर देती है फैगोसाइटोसिस का प्रोसेस जो है बैक्टीरिया के जरिए, न्यूट्रलाइज द टॉक्सिन, और टॉक्सिन को भी क्या कर देते हैं, न्यूट्रलाइज कर देते हैं। यहाँ पे अगर आप गौर करें ये वाई शेप आपको एंटीबॉडीज नजर आ रही है और ये उसका वेरिएबल पोर्शन जो जिसके साथ एंटीजन ने आके अटैच होना है, तो यहाँ पे ये कॉम्प्लेक्स दिखाया गया है जिसमें एंटीजन एंटीबॉडीज के मॉलिक्यूल आपस में अटैच है। नेक्स्ट जो है टू टाइप्स ऑफ इम्यून रिस्पॉन्स होता है, एक सेल मीडिएटेड इम्यून रिस्पॉन्स होता है और एक होता है ह्यूमरल मीडिएटेड रिस्पॉन्स। जो सेल मीडिएटेड रिस्पॉन्स होता है अचीव थ्रू द टी लिम्फोसाइट, टी लिम्फोसाइट्स के जरिए अचीव किया जाता है, आल्सो नोन एज टी सेल इम्यूनिटी, इसको टी सेल इम्यूनिटी भी कहते हैं। और उसके बाद फॉर डिले एलर्जिक रिएक्शन है रिजेक्शन ऑफ ट्रांसप्लांट ऑफ द फॉरन टिश्यू, कोई भी फॉरन टिश्यू ट्रांसप्लांट ऑर्गन रिजेक्शन हो रही है या एलर्जिक रिएक्शन है तो सेल मीडिएटेड इम्यून रिस्पॉन्स ही होता है जो ये रिस्पॉन्स शो कर रहा होता है। उसके बाद प्रोवाइड द मेजर डिफेंस अगेंस्ट द इन्फेक्शन एंड ट्यूमर्स है, कोई भी ट्यूमर सेल है इन्फेक्शन है इसके अगेंस्ट भी सेल मीडिएटेड रिस्पॉन्स ही शो होता है। उसके बाद एंटीजन बाइंड विद द स्पेसिफिक रिसेप्टर मॉलिक्यूल्स ऑन द सरफेस ऑफ टी सेल, ये जो एंटीजन का मॉलिक्यूल्स है ये स्पेसिफिक रिसेप्टर साइट जो है टी सेल्स की उसके साथ क्या करता है, बाइंड करता है। तो नेक्स्ट जो है हम सेकंड पे आते हैं ह्यूमरल इम्यून रिस्पॉन्स पे आते हैं, ह्यूमरल इम्यून रिस्पॉन्स जो है मेडिएटेड बाय सर्कुलेटिंग एंटीबॉडीज प्रोड्यूस बाय टी लिम्फोसाइट, बी लिम्फोसाइट जो एंटीबॉडीज पैदा कर रहे होते हैं उसके नतीजे में जो है ह्यूमरल इम्यून रिस्पॉन्स हो रहा होता है। प्रोवाइड द मेजर डिफेंस अगेंस्ट द बैक्टीरियल इन्फेक्शन, कोई भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन है उसके अगेंस्ट जो है ये ह्यूमरल मेडिएटेड रिस्पॉन्स जो है पैदा होता है। उसके बाद ईच बी सेल हैज स्पेसिफिक टाइप ऑफ एंटीबॉडीज ऑन इट्स सेल सरफेस, जो बी सेल है उनके ऊपर एक स्पेसिफिक टाइप की एंटीबॉडीज जो है सरफेस के ऊपर मौजूद होंगी। ऑन द एंट्री ऑफ द फॉरेन एंटीजन, ऑन द एंट्री ऑफ फॉरेन एंटीजन दोस बी सेल स्पेसिफिक फॉर दैट एंटीजन इनलार्ज इमीडिएटली बिकम एक्टिवेटेड एंड फॉर्म अ प्लाज्मा सेल एंड मेमोरी सेल, कहते हैं कोई भी फॉरेन एंटीजन जो बॉडी में दाखिल होती है तो बी सेल्स क्या करते हैं, बी सेल जो है प्लाज्मा सेल्स वगैरह पैदा करती हैं और मेमोरी सेल पैदा करते हैं। तो एक्चुअली ये जो प्लाज्मा सेल बने हैं ये प्लाज्मा क्लोन सेल होते हैं और यही बाद में क्या पैदा कर देते हैं, एंटीबॉडीज पैदा कर देते हैं, और ये जो प्लाज्मा सेल एंटीबॉडीज पैदा करेंगे वही एंटीबॉडीज जो है ब्लड और जो टिश्यू होंगे उनमें क्या करेगी, मूव कर जाएगी। उसके बाद जो है नेक्स्ट जो है इम्यूनिटी का टॉपिक है, इम्यूनिटी जो है दो तरह की होती है, अडॉप्टिव इम्यूनिटी होती है और इननेट इम्यूनिटी होती है। अडॉप्टिव इम्यूनिटी वो होती है जो हम अडॉप्ट खुद कर रहे होते हैं, इननेट इम्यूनिटी जो है बाय बर्थ होती है बॉडी में जो है। अडॉप्टिव इम्यूनिटी को हमने डिटेल से देखना है अपने कोर्स कंटेंट्स के हवाले से। तो जो अडॉप्टिव इम्यूनिटी है नेचुरल भी है आर्टिफिशियल भी है, अगर नेचुरल की बात करते हैं तो पैसिव है जो कि मैटरनल है जबकि एक्टिव इन्फेक्शन के थ्रू है, आर्टिफिशियल में पैसिव है जो कि एंटीबॉडीज जिसमें ट्रांसफर की जा रही होती है, एक्टिव है जिसमें इम्यूनाइजेशन का प्रोसेस है। ये जस्ट एक की जो है मैंने आपको बताई है, जस्ट उसको ब्रीफ किया है, इसकी जो डिटेल है हम इसमें आते हैं। टू टाइप्स ऑफ इम्यूनिटी है, एक्टिव इम्यूनिटी है, एक्टिव इम्यूनिटी ड्यू टू एंटीजेनिक मटीरियल, एंटीजेनिक मटीरियल की वजह से जो हो उसको एक्टिव इम्यूनिटी कह रहे हैं। इसमें दो टाइप्स है, आर्टिफिशियल है और नेचुरल है। आर्टिफिशियल में क्या होगा भाई, आर्टिफिशियल इंट्रोड्यूसिंग द एंटीजन, जब हम आर्टिफिशियल वे में एंटीजन को इंट्रोड्यूस करेंगे जैसा कि वैक्सीन है, जब वैक्सीन को दाखिल किया जा रहा है इंजेक्शन के जरिए तो तब जो है वो जो वैक्सीन हम दाखिल कर रहे हैं एक्चुअली वो आर्टिफिशियल एक्टिव इम्यूनिटी है। इसी तरह नेचुरल इम्यूनिटी है, एवरी पर्सन इज इल एंड डेवलप इम्यूनिटी अगेंस्ट द डिजीज, अगर एक पर्सन जो है बीमार होता है और वो खुद ही उसकी बीमारी के खिलाफ इम्यूनिटी डेवलप कर लेता है तो इसको नेचुरल एक्टिव इम्यूनिटी कहते हैं। आम एग्जांपल जो है इसकी मीजल्स एंड मम्प्स है,
इसी तरह जो है नेक्स्ट जो है पैसिव इम्यूनिटी पे आते हैं बाय इंट्रोड्यूसिंग द एंटीबॉडी। पैसिव इम्यूनिटी में हम आमतौर पे एंटीबॉडीज को इंट्रोड्यूस करते हैं। इसकी भी दो टाइप्स है, आर्टिफिशियल वे में भी है और नेचुरल वे में भी है। आर्टिफिशियल वे में हम क्या करते हैं जी, इसमें हम इंजेक्शन ऑफ एंटीबॉडीज दाखिल किए जाते हैं एंटी सीरा की फॉर्म में जो है, और वो ये जो इंजेक्शन ऑफ एंटीबॉडीज दाखिल करेंगे एंटी सीरा की फॉर्म में, यही जाके उस बीमारी के अगेंस्ट जो है इम्यून सिस्टम को क्या कर देंगी, स्ट्रॉन्ग कर देंगी। जैसा कि कोई भी इंफेक्शन है, टेटनेस के इंजेक्शन आप लगवाते हैं तो ये भी आर्टिफिशियल पैसिव इम्यूनिटी है। और इसी तरह स्नेक विनोम है उसके लिए इंजेक्शन, रेबीज के लिए, तो ये सारी या इन्फेक्टियस हेपेटाइटिस है, ये सब जो है ये क्या है, आर्टिफिशियल जो है पैसिव इम्यूनिटी। तो इसमें जो है नेक्स्ट जो है नेचुरल इम्यूनिटी है, ट्रांसफर ऑफ एंटीबॉडीज फ्रॉम मदर टू फेटस है। मदर टू फेटस जो एंटीबॉडीज ट्रांसफर की जा रही है प्लेसेंटा के थ्रू, या जो ब्रेस्ट फीडिंग है एक बेबी जो है न्यू बॉर्न बेबी कर रहा है, तो ये सारी चीजें क्या है, नेचुरल पैसिव इम्यूनिटी। उसके बाद जो है लास्ट टॉपिक है हमारा वैक्सीनेशन। तो वैक्सीनेशन जो है एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ सेफ एंटीजेनिक मटेरियल टू स्टिमुलेट द अडैप्टेटिव इम्यूनिटी अगेंस्ट आवर डिजीज। जब भी कोई हम एंटीजन इंट्रोड्यूस करते हैं ताकि हम बॉडी में इम्यूनिटी डेवलप करें किसी भी बीमारी के खिलाफ या किसी भी स्पेसिफिक बीमारी के खिलाफ, तो इसको वैक्सीनेशन कहते हैं। मेथड ऑफ गिविंग द एंटीजन टू स्टिमुलेट द इम्यून रिस्पांस थ्रू द एक्टिव इम्यूनाइजेशन। वो कहते हैं एक्टिव इम्यूनाइजेशन के जरिए जो है हम बॉडी का जो इम्यून सिस्टम स्ट्रांग करते हैं एंटीजन को इंट्रोड्यूस करके, इसको क्या कहते हैं, इसको जो है वैक्सीनेशन कहते हैं। इम्यून बायोलॉजिकल सबस्टेंस डिजाइनेटेड टू प्रोड्यूस स्पेसिफिक प्रोटीन अगेंस्ट अ गिवन डिजीज। इसमें जो है जो इम्यूनो बायोलॉजिकल सबस्टॉन्स होते हैं उनको ऐसे डिजाइन किया जाता है कि किसी भी बीमारी के खिलाफ जो है प्रोटेक्ट कर सके हम। स्टिमुलेट द इम्यून सिस्टम टू प्रोड्यूस द एंटीबॉडीज दैट डिफेंड द बॉडी अगेंस्ट द डिजीज। इसमें इम्यून सिस्टम को एक्चुअली स्टिमुलेट किया जाता है कि वो एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करें और किसी भी जो स्पेसिफिक डिजीज है उसके खिलाफ जो है फाइट करें, इसको वैक्सीनेशन कहेंगे। तो लास्ट पे हम प्रैक्टिस एमसीक्यू करते हैं। फर्स्ट एमसीक्यू है विच वन ऑफ द फॉलोइंग ग्लैंड इज इन्वॉल्व्ड इन द प्रोडक्शन ऑफ लिम्फोसाइट्स। तो लिम्फोसाइट्स की जो प्रोडक्शन में ग्लैंड इन्वॉल्व है थैमस है। उसके बाद पैसिव इम्यूनिटी इज यूज्ड अगेंस्ट द, पैसिव इम्यूनिटी को हम जो है टेटनेस के लिए जो है यूज करते हैं। इसी तरह नेक्स्ट है विच पार्ट ऑफ द एंटीबॉडी रिकॉग्नाइज द एंटीजन ड्यूरिंग द इम्यून रिस्पॉन्स। तो कौन सा पार्ट जो एंटीजन का जो है वो एंटीजन को रिकॉग्नाइज करता है, तो वेरिएबल पार्ट है। तो डेल्टा ऑप्शन जो है वो करेक्ट ऑप्शन है। तो फर्स्ट एमसीक्यू में आप देख रहे थे सी ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन थी। इस तरह सेकंड एमसीक्यू में आपने देखा डेल्टा ऑप्शन जो है करेक्ट ऑप्शन है। और इस तरह थर्ड एमसीक्यू में आप देख रहे हैं ये भी डेल्टा ऑप्शन जो है डी ऑप्शन जो है वो करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट जो है हम नेक्स्ट एमसीक्यू की तरफ मूव करते हैं। इसमें है रिस्पॉन्स ऑफ बॉडी अगेंस्ट द ट्रांसप्लांटेड ऑर्गन। जो ट्रांसप्लांटेड ऑर्गन्स के खिलाफ बॉडी का जो रिस्पॉन्स है उसको सेल मीडिएटरी रिस्पॉन्स कहते हैं। उसके बाद है विच टाइप ऑफ इम्यूनिटी इज अचीव्ड बाय इंजेक्टिंग द एंटीबॉडीज एंटी सीरम एंटी विनोम सीरम। तो ये पैसिव इम्यूनिटी होता है जैसा कि अभी मैं आपको लेक्चर में बता रहा था। तो सी ऑप्शन जो है वो करेक्ट ऑप्शन है। थर्ड है बी लिम्फोसाइट्स आर नेम्ड ड्यू टू देयर रिलेशनशिप। बी लिम्फोसाइट्स का जो रिलेशन है वो बर्सा फैब्रिकस के साथ है, इसका जो बी लिम्फोसाइट्स का जो नेम है इसकी बेस पे है। नेक्स्ट है द टाइप ऑफ इम्यूनिटी इन विच द एंटीबॉडीज आर पास फ्रॉम वन इंडिविजुअल टू अनदर इज कॉल्ड पैसिव इम्यूनिटी। इसको पैसिव इम्यूनिटी कहते हैं। एंटीबॉडीज जो है एक पर्सन से दूसरे में ट्रांसफर की जाती है। जैसा कि आजकल कोरोना का इशू है तो कोरोना में आप देख सकते हैं कि कोरोना में एंटीबॉडीज ही ट्रांसफर की जा रही होती है, तो ये एक्चुअली एक पैसिव इम्यूनिटी है। उसके बाद जो है इन स्ट्रक्चर डायग्राम ऑफ एंटीबॉडी मॉलिक्यूल विच पोर्शन इज ऑक्युपाइड बाय द वेरिएबल चेन। कौन सा पोर्शन होता है जो वेरिएबल चेन रखता है, तो ये अपर रीजन जो है वेरिएबल चेन रखता है। उसके बाद इमीडिएट प्रोटेक्शन इज ऑब्टेन्ड फ्रॉम, इमीडिएट जो प्रोटेक्शन है वो किससे ऑब्टेन्ड की जाती है, पैसिव इम्यूनिटी के जरिए हम क्या करते हैं अचीव करते हैं। इस तरह से हमारे ये प्रैक्टिस एमसीक्यू और जो लेक्चर थे इम्यूनिटी के ये इख्तिताम पजीर हुए। तो इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेक्चर के साथ जो है वो जो है शामिल होंगे। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।